हेलो दोस्तों, आप लोग का हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे सूखी खांसी, काली खांसी, बलगमी खांसी के बारे में। और इस प्रॉब्लम से बहुत से लोग परेशान रहते हैं। तो दोस्तों आज आप लोगों को एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसके एक खुराक में आपको रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन आपको कम से कम 4 या 5 दिन इसको रेगुलर यूज करना है और रिजल्ट आपको एक खुराक में आ जाएगा, ये हमारी गारंटी है। तो वो लोग जो बलगमी खांसी या काली खांसी या सूखी खांसी से परेशान है, या रात को सुकून से सो नहीं पाते, या उनके आजू बाजू सोने वाले भी सुकून से नहीं सो पाते उनके खांसने की वजह से, तो ये काफ़ी गंभीर समस्या होती है दोस्तों। और सांस का फूलना और बलगमी खांसी होना और कुत्ते वाली खांसी होना, यानी बस खांसते रहना, तो ऐसे जो बीमारियां हैं बहुत सारे लोगों को हो जाती हैं। तो ऐसे लोगों के लिए दोस्तों बहुत ही सटीक नुस्खा है और ये आजमाया हुआ नुस्खा है और इसका 100% रिजल्ट है और आप इसको आसानी से घर पे बना सकते हैं। आपको इसको जो है दोनों टाइम यूज करना है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो वो लोग जिनको खांसी का प्रॉब्लम्स है, सूखी खांसी, काली खांसी या कुत्ते वाली खांसी या बलगमी खांसी, या वो लोग जो खांसते हैं तो खांस के अंदर या बलगम के साथ में थोड़ा थोड़ा खून आ जाता है, तो ऐसी तमाम स्थिति है तो इसको किसी को भी यूज करा सकते हो। नुस्खे को चाहे उसका एज कितना भी हो, अंडर 18 हो तो भी नुस्खा यूज कर सकते हैं, 18+ हो तो भी नुस्खा यूज कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और 100% नेचुरल है। तो दोस्तों चलते हैं नुस्खे की। तो सिंपली दोस्तों इसको आपको बनाने के लिए आपको पालक की पत्तियां लेनी होगी, जो कि आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएंगी। तो आपको पालक की जो है, जिसका हम साग वगैरह यूज करते हैं और सब्जी बनाने में काम आता है पालक, तो पालक की जो है आपको कम से कम 20 ग्राम हरी पत्तियां लेनी है और उसके अंदर आपको 10 ग्राम मिश्री डाल देना है। तो मिश्री भी आपको कहीं से मिल जाएगा, पालक आप आसानी से कहीं से भी परचेस कर सकते हैं क्योंकि वो रेगुलर चीज है और हर कोई उसको खाने में यूज करता है, तो आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगा। तो सिंपली करना क्या है कि दोनों को जो है 20 ग्राम पालक और 10 ग्राम जो है मिश्री, दोनों को एक में डाल के और उसको ब्लेंडर कर देना है थोड़ा सा पानी डालने के बाद में। और उसको जब ब्लेंडर हो जाए तो उसको जो है किसी कपड़े में रख करके उसके पानी को निकाल लेना है और उसी पानी को सुबह शाम दोनों टाइम पिलाना है। तो इसको आपको कम से कम 1 हफ्ता, रिजल्ट आपको एक खुराक में आ जाएगा। लेकिन अगर आप 1 हफ्ता पिला देते हैं तो ये बीमारी एकदम जड़ से निकल जाएगी और वापस से बीमारी रिटर्न नहीं होगी। तो ये नुस्खा दोस्तों खांसी के लिए, बलगमी खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही कारगर नुस्खा है। आप इसको एक बार जरूर आजमाएं। जिसको भी ये प्रॉब्लम्स है, चाहे अंडर 18 हो या 18+ हो, या जो वो बुजुर्ग लोगों को अक्सर ये बीमारी होती है, तो आप सिर्फ एक खुराक, आपको 20 ग्राम पालक के हरे पत्ते लेने हैं, उसके अंदर 10 ग्राम, अगर किसी को शुगर है तो मिश्री ना ऐड करें, डायरेक्टली आप पत्ते का जूस पिला सकते हैं। और अगर शुगर नहीं है तो थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार आप मिश्री उसके अंदर ऐड करके उनको उसका जूस पिला दीजिए। और एक खुराक में आप उनका रिजल्ट देख लीजिए कि उनको क्या जो है रिजल्ट आ रहा है। बहुत बेहतरीन रिजल्ट आएगा दोस्तों। तो खासकर उन लोगों के लिए नुस्खा खास है जो खांसी के रिलेटेड, या काली खांसी, सूखी खांसी, बलगमी खांसी से जो परेशान है दोस्तों, तो उनके लिए बहुत ही कारगर है। और ये नुस्खा आपको हर वक्त जो है, मतलब आपको ये बार बार ही यूज करना है। मतलब आपको ताजा पत्ते लेने हैं और मिश्री ऐड करना है। तो दोस्तों की वीडियो को पसंद है, वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।